तो मैं डॉक्टर रोहित शर्मा, आरोग्य आयुर्वेदिक सेंटर, रुड़की कला, मलेरकोटला। जिन माताओं बहनों को, भाइयों को या बुजुर्गों को बदलते मौसम के कारण जिनकी इम्यूनिटी वीक है या किसी भी कारण से जिन व्यक्तियों को खांसी, दमा, जुखाम, रेशा या छींकें आना या निमोनिया जैसी कंडीशन बन जाती है, उन सभी के लिए मैं एक आयुर्वेदिक देसी नुस्खा देने जा रहा हूँ। चाहे किसी भी कारण से आपको यह समस्या उत्पन्न हो रही हो, बदलते मौसम कारण जिन व्यक्तियों की सांस फूलती है, उसमें भी यह नुस्खा बहुत अच्छा कारगर है। दोस्तों, आपने लेनी है सौंठ 50 ग्राम, छोटी पीपल 50 ग्राम, काली मिर्च 50 ग्राम, सूखे तुलसी के पत्ते 50 ग्राम, बबूल की गोंद 50 ग्राम। आपने इन सभी औषधियों को कूट पीस कर इनका पाउडर बना लेना है और आधा आधा चम्मच आपने सुबह शाम शहद द्वारा इसका सेवन करना है। साथ में आपने कस्तूरी भैरव रस की एक एक गोली और त्रिभुवन कीर्ति रस की एक एक गोली सुबह शाम आपने गर्म पानी से सेवन करनी है। बासारिष्ट 3-3 ढक्कन गर्म पानी द्वारा आपने सेवन करना है। आपको 100% गारंटी से मैं यह चैलेंज करता हूं कि आपकी चाहे जितनी मर्जी पुरानी समस्या हो, आपको 100% आराम मिलेगा। अधिक वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर ज़रूर करें और ज़रूरतमंद लोगों तक हमारी वीडियो ज़रूर पहुंचाएं। जय हिंद, जय भारत।